अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं ज़ैन मुस्तफ़ा हूँ, प्रेसिडेंट स्पार सोसाइटी फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ एनिमल राइट्स। पिछले हफ्ते आप लोग सब ने सुना होगा कि कराची में दोबारा से कुत्तों को मारने की मुहिम चली है। इस दफ़ा मेरा ख़्याल है CPC वालों ने इसको लीड किया था। ये वक्तन व वक्तन वहशियाना तरीके से कुत्तों को मारा जाता है और इस पे काफ़ी सालों से काम हो रहा है। उस पर हम आगे बात करेंगे, पर मैंने सोचा था कि आज एक वीडियो रिलीज़ किया जाए आपकी मदद के लिए, कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए, ताकि लोगों को इल्म हो इस सिचुएशन का बेहतर और इसको किस तरह हैंडल करना चाहिए, इसके क्या सलूशंस हैं, इसके क्या मसाइल हैं। और कोशिश हम सब ने ये करनी है कि ये तरीक़ेकार अब बंद हो जाए जल्द अज जल्द, इफ़ नॉट इमीडिएटली। तो इन सब बातों में हमारे पास DMs वगैरह मुख्तलिफ आते रहते हैं। एक DHA की रेजिडेंट हैं जिन्होंने कुछ कुत्तों को पाला हुआ था सड़क पे बड़े प्यार और मोहब्बत से, और उनके कुत्तों को मार दिया गया। तो उन्होंने मैसेज किया कि इसका क्या सलूशन है, ये क्यों होता है ऐसे हमारे साथ। वो आज मेरे साथ बैठी हुई हैं, तो मैंने सोचा कि उनको मैं मदद करने लगा हूँ, उनको सवालों के जवाब देने लगा हूँ। तो वो कॉन्वर्सेशन, ये जो बातचीत हमारी होगी, वो आपके साथ भी शेयर करें ताकि आपको भी इसमें से कुछ इल्म हासिल हो जाए तो बेहतरीन होगा। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। सुजैन, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि मेरे गली में कुछ स्ट्रे डॉग्स थे एंड वो किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते थे, नथिंग एट ऑल। एंड वन फाइन डे मुझे नज़र आया कि उनके गले में कॉलर्स थे। तो पहले मैंने सोचा कि किसके, कौन कॉलर डाल रहा है। तो ये हुआ दीज कॉलर्स बाय एंड ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाते हैं? तो कितनी मज़े की बात है। सबसे पहले इस शहर में पिछले 3 साल से इंडस हॉस्पिटल के अंदर एक प्रोजेक्ट है, रेबीज़ फ्री पाकिस्तान। वो स्टार्ट हुआ था RFK के नाम से, रेबीज़ फ्री कराची। अब वो रेबीज़ फ्री पाकिस्तान हो चुका है बिकॉज वो कराची के अलावा भी शहरों में काम कर रहे हैं। इन्होंने इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स, WHO के स्टैंडर्ड्स को लेके कॉन्फ्रेंसेस से सीख के, इंफॉर्मेशन जमा करके, रिसर्च करके, बड़े टेक्निकल और सही साइंटिफिक तरीके से प्लस ह्यूमेन तरीके से ये मुहिम स्टार्ट की थी 3 साल पहले इब्राहिम हैदरी में। अब वो शहर भर में कुत्तों को पकड़ के अपने ट्रेंड लोगों के साथ, उनको डराए बगैर, उनको किसी भी किस्म की तकलीफ़ पहुंचाए बगैर, किसी भी किस्म की हार्म किए बगैर उनको बड़े जल्दी से पकड़ते हैं, उनको टीके लगा देते हैं एंटी रेबीज़ के। तो ये जो कॉलर वाले कुत्ते हैं जो आपके मोहल्ले में घूम रहे थे, उस कॉलर के मायने ये हैं कि उनको टीका लगा चुके हैं और वो खुदा ना खास्ता अगर कुत्ता किसी को काटे भी तो वो रेबीज़ का खदशा नहीं हो सकता। उनमें से कुछ ऐसे भी कुत्ते हैं जिनकी नेक्स्ट स्टेप का भी काम हो चुका है, जो है उनकी न्यूटरिंग। और ये बड़ी अहम बात है बिकॉज पहले तो हम कुत्तों को पकड़ते हैं, जो प्रोग्राम जिसको कहते हैं TVNR, ट्रैप, वैक्सीनेट, न्यूटर, रिलीज। ट्रैप तो उसको पकड़ना होता है, फिर उसको वैक्सीनेट कर देते हैं, तो एटलीस्ट हमें पता है कि उसको रेबीज़ नहीं होने वाला और वो आपको नहीं करेगा। आपके घर में, मोहल्ले में आपने देखा होगा कि बड़े खुशी से घूम रहे होते हैं, आपको सिर्फ उनको खाना देना होता है। तो एक तरह से आपने उन कुत्तों को अपना लिया, बिल्कुल राइट। आपने अपना लिया, आपने अपने घरेलू कुत्तों की तरह उसको रखा है, या घरेलू तोते, चिड़िया, बिल्लियों की तरह रखा है। तो आपने उसको एक तरह से डोमेस्टिकेट कर दिया बिकॉज आपको पता चल गया कि ये कुत्ता जो सड़क पे घूम रहा है, ये आवारा कुत्ता नहीं है। अब ये हमारा कुत्ता है, आपका कुत्ता है, क्योंकि इस पे, इसकी गर्दन पे एक पट्टा है रंग बिरंगी। और ये इन्फॉर्मेशन जो है ना, ये आम आदमी को नहीं समझ में आती कि भाई वो रंग बिरंगी पट्टे के क्या माने। उसके ये माने कि वो कुत्ता किसी की देखभाल में है, वो सेफ कुत्ता है किसी ना किसी तरीके से। आपका काम है कि जैसे आप कर रही थी कि उसको दिन में 2 दफ़ा खाना दे दें, तो उसकी जो परेशानी होगी कि मुझे अब खाना कहाँ से मिलेगा या मेरा खाना कोई चुरा लेगा, वो परेशानी उसकी ख़त्म हो जाएगी। उसको पता है कि इन साहिबा ने इस जगह पे हर रोज़ सुबह इस वक्त और शाम इस वक्त खाना ला के देना है। वो दिन भर अपने काम से काम लगेगा। मोस्टली ज़्यादातर ये सो रहे होते हैं, बिल्कुल किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाते, किसी को तंग नहीं करते, बिल्कुल जैसे आपके आम के घर के नस्ल या बेनस्ल कुत्ते जो भी हों। बड़े प्यार और मोहब्बत देने वाले जानवर हैं। आपने देखा है, आपके बच्चों को कोई तकलीफ नहीं पहुंचाते, आपके बुजुर्गों को कोई तकलीफ नहीं पहुंचाते। हमारे पास जो बीबी जो कंप्लेंट्स आती हैं अस्पतालों से, कितने महीने में इतने डॉग बाइट्स, अगर उसकी स्टेटिस्टिक्स देखी जाए तो वो डॉग बाइट्स जो होते हैं वो आम तौर से ज़्यादातर किसी लड़के के होते हैं, और वो 8 और 12 या 8 और 15 साल के दरमियान का लड़का होता है। हमें पता है वो नॉटी एज होती है, वो पत्थर फेंकते हैं, ढेले मारते हैं, तंग करते हैं। अब वो कुत्ता अगर मेल कुत्ता है
और वो अपने अल्फा मेल जिसको कहते हैं, वो अपने ग्रुप का लीडर है, तो वो उनकी प्रोटेक्शन के लिए सामने खड़ा हो जाएगा। अगर वो माँ है, उसके पास छोटे बच्चे हैं जो जिसको वो दूध पिला रही है, तो उनकी प्रोटेक्शन के साथ वो खड़ी हो जाएंगी। आप माँ हैं, आपके बच्चों की भी कोई तकलीफ, किसी भी तरह से कोई थ्रेट या कोई तकलीफ पहुंचाने के लिए आप भी खड़ी हो जाएंगी। सो वही हिसाब है। तो ये पट्टे जो लगे हैं, ये ज़्यादातर मेरा ख्याल है रेबीज फ्री पाकिस्तान की टीम पूरे शहर में अब घूम रही है। DHA में आपने उनका कंटेनर भी देखा होगा जिससे वो वहाँ से ऑपरेट करते हैं, RFP का नाम। और ये मेरा ख्याल है कि आप अपने मोहल्ले वालों को सबको बता दें कि ये लोग हैं, ये अच्छा काम कर रहे हैं, 3 साल से काम कर रहे हैं, प्रेस में आ चुका है, मीडिया में आ चुका है। लोकल गवर्नमेंट जो एक ज़माने में KMC बड़े शानदार तरीके से पुराने ज़माने में अपने कुत्तों को मार के पाकिस्तान चौक में बिछाया करते थे उनकी लाशों को, अब वो भी ख़त्म हो गया। बहुत ही जाहिलाना, बारबैरिक, वेश्याना कि लोगों के दिल सहम जाते थे। हमसे आके लोग कहते हैं कि आपका बड़ा दिल है। भाई बड़ा दिल नहीं है, हम लोग सबका एक ही दिल है। पर बात समझने की है कि देखिए कराची शहर में फॉर एग्जांपल लोगों की तादाद इतनी बढ़ गई है, उसी हिसाब से कुत्तों की भी तादाद बढ़ गई है। अच्छा, कुत्तों की तादाद बढ़ने में और लोगों की तादाद बढ़ने में क्या कनेक्शन है? उसमें कनेक्शन ये है कि जैसे लोगों की तादाद बढ़ी है, उसी तरह से कचरा ज़्यादा बना है। अब कचरा बन रहा है, वो कचरा कुंडी में खुला रह जाता है, या किसी के घर से बाहर उन्होंने या छोड़ दिया या गलती से फेंक दिया। वो कुत्ते जो हैं वो अपने पेट भरने के लिए, उस खाने के लिए आते हैं। वो ना तो आपसे कोई दुश्मनी करना चाहते हैं, ना किसी और से। वो खाने पीने के लिए आते हैं। और कुत्ते की बिहेवियर जो है ना, वो एंगेज करता है, वो मिलना चाहता है, वो खेलना चाहता है, वो आपके बच्चों के साथ खेलना चाहता है, उसको प्यार मोहब्बत चाहिए और वो प्यार मोहब्बत देना चाहता है। सो हमारे माशरे में ये बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है कि ये कुत्ता हमारे तरफ आ रहा है, कभी वो भौंकते हैं, कभी नहीं भौंकते। भौंकता हुआ कुत्ता फौरन से लोग डर जाते हैं। मैं समझता हूँ हम लोग नहीं समझते कुत्तों को, शायद आदत नहीं है, लेकिन इस पे भी अगर एक मुहिम चलाएं, बेशक आप अपने दोस्तों से कह दें, मैं फेसबुक पे जो हमारे फॉलोअर्स हैं उनको कह दें कि भाई आप लोगों को मोहल्ले बाय मोहल्ले एजुकेशन के प्रोग्राम्स चाहिए, हम वो प्रोवाइड कर देंगे। ACF भी इस पे काम कर रहा है, आयशा चुंदरगर फाउंडेशन बहुत अहम काम कर रहे हैं जो सालों से करते चले आ रहे हैं। उनसे पूछ लें, उनसे जाके बात कर लें। तो ये 2 इदारे हैं जो काम कर रहे हैं। इसके अलावा भी जितने एनिमल रेस्क्यू के इदारे हैं, कोई भी इस कुत्ते को मारने का इस तरह से सपोर्ट नहीं करता। जो आपके जैसे सिविल सोसाइटी के मेंबर्स हैं, कुछ हमारे सेलिब्रिटीज़ हैं, तकलीफ उनको पहुंची है, शोर मचाया है, हमें क्यों किसी के पालतू कुत्ते को मारने से कुछ नहीं मिलता। प्लस अगर आप इसकी हिस्ट्री देखें, सो ये 30 साल से हो रहा है। 3 साल पहले जब RFK स्टार्ट हुआ, तो उसके 1 साल बाद हमने भी लोकल गवर्नमेंट के थ्रू एक मुहिम स्टार्ट की थी कि भाई आपके जो DMCs मुख्तलिफ कराची के डिस्ट्रिक्ट्स में जो लोग हैं जो ये काम करते हैं, उनसे हमें मिला दें, हम उनसे बात तो करें, उनको नया तरीका सिखाएं, कुछ इनोवेशन हो, कुछ प्रोग्रेशन हो। टर्की का जो मॉडल है, इस्तांबुल का जो मॉडल है, उसको समझाएं, उनको इस्तेमाल करें कि कितना वो सक्सेसफुल है। बहुत सक्सेसफुल है वो तो उस ज़माने में जो एजुकेशनल प्रोग्राम हमने किया था, हमारे पास बाहर से भी एक साहब आए थे साउथ अफ्रीका से, उनको समझाने के लिए। उसमें लोग मेरे सामने आए, जैसे बेटा हमारे पास हम ये 30 साल से कर रहे हैं, प्लीज़ ये डॉग कलिंग का सिचुएशन बंद करें, हमें बेहतर ऑल्टरनेटिव दें। बिकॉज हमें भी बड़ा बुरा लगता है कि वो कुत्ता जो बचपने से हमारे सामने सड़क पे पैदा हुआ है, बड़ा है, वो हमारे पास आता है हमारे हाथ से खाना खाने के लिए। वो अपनी ज़िंदगी ट्रस्ट कर रहा है हमारे हाथ में कि ये बंदा ठीक है, और हम उसी को उल्टा देते हैं कि उस गोश्त के लोथड़े में या उस मिठाई में जहर होता है। ही सेज, तो उन लोगों ने मुझे कहा है कि हम ये 30 साल से कर रहे हैं, हमारी रातें तबाह हो रही हैं, प्लीज़ ये बंद करें। और आपके जैसे लोग जो मोहल्ले में इनका ख्याल रखते हैं, आप अपने मोहल्ले वालों को बता दें कि ये हमारे पालतू कुत्ते हैं। और अगर आपके मोहल्ले में या किसी और के मोहल्ले में आप किसी को जानते हो जहाँ तकलीफ किसी तरह से पहुँचा रहे हैं कुत्ते, उनसे कहें कि भाई CBC को या किसी शहरी इदारे को, एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी को फ़ोन करने से पहले आप प्लीज़ अपने मोहल्ले में चेक कर लें कि किसके कुत्ते हैं। उनको जाके कंप्लेन करें कि आपका कुत्ता रात भर भौंक रहा है या हमें वॉक पे जाने नहीं दे रहा, प्लीज़ इसको आप संभालें। ये जो मारने का सिचुएशन है, ये तो हमें अपने आइडियोलॉजी में, अपने कॉन्वर्सेशन में, अपने प्रोटोकॉल्स में से निकाल देना चाहिए। आप उसको बिल्कुल डेस्परेट मेजर पे तब आए तो फिर उसके बारे में सोचना चाहिए। इन द मीन टाइम आप RFP को फ़ोन करें कि हमारे पास ये कुत्ते इस मोहल्ले में तकलीफ पहुंचा रहे हैं। आप ACF को फ़ोन करें। आप अगर ख्याल रख रही हैं, अपने मोहल्ले वालों को कह दें कि मैं कर रही हूँ ऑलरेडी,
कोई और कुत्ते से आपको मसला हो रहा है, मुझसे आके पूछ लें, आप फिर हमसे पूछ लें। सो इसके मुख्तलिफ लेवल्स हैं प्रोटोकॉल के, उसको स्केल अप करने के लिए। अब वो जो एक फ़ोन कॉल जो आती है CBC को या किसी और को भी कि ये हमें तकलीफ पहुंचा रहे हैं, वो सोचते हैं कि इसका हम क्या सोल्यूशन निकालें, वो फ़ौरन से जाके अपना अच्छा, एक कुत्ते की वजह से 200-300 कुत्तों की जानें चली जाती हैं जो अच्छे खासे डोमेस्टिकेटेड पालतू कुत्ते हैं। अब हमारा लॉ भी कहता है कि अगर किसी का पालतू कुत्ता है, मेरे घर में हो, मैं उसको खाना खिला रहा हूँ, उसको टीके लग रहे हैं, उसको प्यार और मोहब्बत मिल रहा है, तो पालतू है ना, वो मेरी दीवार के अंदर हो, दीवार के बाहर हो, मेरा ही कुत्ता है। आपने उसको पपी से बचपने से बड़ा किया है और बिल्कुल आपको पता है कि उसकी क्या बॉडी लैंग्वेज है, उसकी क्या जिस्मानी मूवमेंट है, कि समझ में आता है कि उसको भूख लगी है, क्या चाहिए, क्रिकेट खेलना चाहता है आपके बच्चों के साथ कि नहीं। तो जब आपके घरेलू कुत्तों को इजाजत नहीं है हमारे लॉ के सिस्टम से कि उसको कोई हाथ लगाए, कोई छेड़े, कोई मारे, ये तो इन कुत्तों को मारने के चक्कर में लोगों के इनफॉर्मल पालतू कुत्ते जैसे आपके मारे गए हैं और असली पालतू कुत्ते उस तरह से भी मारी गए हैं। सबको नुकसान पहुंचता है। तो उनके बच्चे ये देखते हैं, आप जैसी माएँ फिर क्या समझाती हैं अपने बच्चों को। और ये हमारे मुआशरे के लिए बड़ी बुरी चीज़ है कि हमारे बच्चे क्या देख रहे हैं, हमारे बाहर जो लोग घूम रहे हैं वो क्या देख रहे हैं कि ये इन लोग को समझने के बजाय इनसे इतनी दुनिया भर में कुत्तों को थेरेपी के लिए इस्तेमाल करते हैं। लोगों की, बच्चों की जो बातचीत नहीं होती है, जो बोल नहीं सक रहे होते हैं बचपने में, उनके साथ टाइम गुजारते हैं ताकि उनकी तबीयत बेहतर हो जाए, वो बात करने लगें। जो बीमार हैं उनके साथ टाइम, बिकॉज कुत्ता बड़ा प्यार और मोहब्बत वाला, बहुत बड़ा दिल होता है, यूं करके आपको एक सेकंड में माफ कर देता है अगर आप उसको डांट दें या जूता भी लगा दें। तो हमें इनको रियली समझना चाहिए कि ये भी कराची के शहरी हैं हमारे तरह, इनके भी हुकूक हैं, इनको भी जिंदा रहने का मौका मिलना चाहिए। आप इनको खाना खिलाएं बिल्कुल जैसे आप कर रही हैं, और अपने दोस्तों को बताएं कि भाई इनको खाना खिलाएं, इनको पानी पिलाएं, इनका ख्याल रखें। और जो कुत्ते पे पट्टा लग चुका है वो सेफ है। और प्लीज किसी को भी CBC या किसी और ऐसे एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी को फोन करने की जरूरत नहीं है। पहले आप इस सिचुएशन को अपने मोहल्ले में डिस्कस करें। मैं तो लोगों को कहता हूं कि आप फ्लायर्स बनाएं और अपने मोहल्ले में जाके लोगों को दे दें कि ये कुत्ते जो आप देख रहे हैं ये हमारे कुत्ते हैं, इनको आप छेड़े नहीं। अगर आपको कोई मसला होता है हम आगे अब हमारे मोहल्ले में आप सोचें, क्रिकेट खेल रहे होते हैं बच्चे सड़कों में, ये अलग इशू है कि भाई बच्चे रात को 11 बजे सड़क पे क्यों क्रिकेट खेल रहे हैं, पार्क्स में जाके खेलें, चलो कोई बात नहीं। वो गेंद आके लग गई, शीशा टूट गया, किसी की खिड़की टूट गई, आप उस बच्चे को जाके मारते तो नहीं है ना। आप DHA या CBC या KMC को तो फोन कर नहीं करते कि बच्चा मुझे तंग कर रहा है। आप उस बच्चे से जाके बात करते हैं कि बेटा ऐसा नहीं करो। आप उसकी वालिदैन से जाके बात करते हैं कि भाई हमारा शीशा टूट गया, इसको इन लोगों को कहेंगे कहीं और जाके खेलें। तो मुख्तलिफ और चीजें होती हैं जो आप एक ह्यूमैनिटी लेवल पे उसको डिफ्यूज करते हैं उस सिचुएशन को। आप फौरन से अपनी बंदूक नहीं उठाते। ये तो मुआशरे में बड़ी एक अननेसेसरी अग्रेशन, एक अननेसेसरी वायलेंस की एक एनर्जी शिफ्ट हो रही है। और हर बंदे पे इसका अलग असर पड़ता है। हर बंदे पे अलग असर पड़ता है, बच्चों पे स्पेशली। हमारी क्यों जवान नस्ल ये देखे और समझे कि ये ठीक है, तो बिल्कुल गलत बात जो दुनिया भर में नहीं हो रहा, हमें भी वो फॉलो करना चाहिए ना। अब हम आप तुर्की के ड्रामे देखते हैं बड़े शौक से, बट ये नहीं देखते कि वो लोग अपने कुत्तों की कितनी देखभाल कर रहे हैं, अपनी बिल्लियों की कितनी देखभाल कर रहे हैं। बिल्कुल। तो अगर कभी ऐसा हो कि कॉलर भी लग गया, वैक्सीनेट भी हो गए, लेकिन किसी रेजिडेंट को वो अच्छे नहीं लग रहे, उनको नहीं चाहिए कि उनके गेट के बिल्कुल सामने जो है वो स्ट्रे डॉग्स पेड़ रहे हो, बेशक नुकसान ना हो, तो उनको क्या मेजर्स लेने चाहिए? अगर उनको बस नहीं चाहिए अपने घर के सामने कोई भी स्ट्रे डॉग्स, बेशक वो उनको नुकसान ना पहुंचा रहे हो। देखिए वो बहुत सिंपल सोल्यूशन है इसका। सबसे पहले उन लोगों को जिनको अपने सड़क पे स्ट्रे डॉग्स देखने से किसी वजह से घबराहट है या नहीं पसंद, या उनकी भौंकें नहीं पसंद, या सिर्फ उनकी शक्लें नहीं पसंद, उनको सबसे पहले अगर उस मोहल्ले में कुत्तों पे पट्टे हैं उनसे जाके बात करनी चाहिए जो उन कुत्तों की देखभाल कर रहे हैं। आपकी सड़क पे कोई है, उनको सबसे पहले आपके पास आना चाहिए कि बीबी ये मसला है, आप इनको संभालें। फिर आप उन कुत्तों को देखें कि उनके साथ आप क्या कर सकते हैं। या तो आप दोस्तों को दे दें, या वर्स्ट के सिनारियो कहीं और शिफ्ट कर सकते हैं, या फिर आप ACF को फ़ोन करें, या आप RFP को फ़ोन करें। आप इंटरनली उसको एक लोकल तरीके से मसले को सॉल्व करने की कोशिश करें। उनको समझाएं कि भाई आप आए जाएं, इन कुत्तों से कोई मसला नहीं है आपको। इनके क्योंकि टीके लग चुके हैं या इनकी नसबंदी हो चुकी है, इनकी न्यूट्रिंग हो चुकी है, ये चंद सालों में खुद ही इनकी मिकदार कम हो जाएगी। कुत्तों को मारने से हमने ये देखा है कि एक शहर में
डॉग